औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल वेट डॉक्टर टॉक्स, और जिसमें आपको पता है हम जानवरों में पाई जाने वाली मुख्तलिफ़ बीमारियों के बारे में बातचीत करते हैं। आज हम जिस बीमारी के बारे में बातचीत करेंगे वो डॉग्स के अंदर, कुत्तों के अंदर पाई जाने वाली सबसे ख़तरनाक बीमारी मानी जाती है। और दुनिया के अंदर जितनी भी मौत होती हैं उसमें से 90% जो शरह मौत है वो कैनाइन डिस्टेंपर के बारे में है, जो आज हम डिस्कस करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि आज जो बीमारी जो डॉग्स के अंदर हम डिस्कस करेंगे उसका नाम है कैनाइन डिस्टेंपर। अब जो कैनाइन डिस्टेंपर है ये एक वायरल डिजीज़ है, यानी कि ये बीमारी वायरस की वजह से फैलती है। अब कौन सा वायरस है? उस वायरस का नाम है पैरामिक्सो वायरस। पैरामिक्सो वायरस एक वायरस है जिसकी वजह से ये बीमारी डॉग्स के अंदर पाई जाती है। अब ये बीमारी बहुत ही ज़्यादा क्या है, फैटल है। फैटल से मुराद होता है कि जिसके अंदर भी ये बीमारी आ जाए उसकी जानलेवा साबित हो सकती है, बहुत ज़्यादा फैटल है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे कंटेजियस है। कंटेजियस से मुराद होता है ऐसी बीमारियां जो कि छूने के ज़रिए फैलती हैं। मतलब किसी डॉग के अंदर एक ये बीमारी है तो उसके ज़रिए दूसरे डॉग को भी ये ट्रांसफ़र हो सकती है, दूसरे डॉग को भी ये लग सकती है। इसको हम कहते हैं हाईली कंटेजियस डिजीज़। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इस बीमारी के अंदर डॉग्स अफेक्टेड नहीं होते। मतलब ये सिर्फ और सिर्फ डॉग्स के अंदर, कुत्तों के अंदर नहीं पाई जाती, बल्कि दूसरे जानवर जैसा कि स्क्वेरल, स्कुलैरी वगैरह, फेरेट वगैरह, उसके अंदर ये बीमारी पाई जाती है। अगर एक हेल्दी जानवर को है और दूसरा एक जो डिजीज़ एनिमल है जिसके अंदर ये बीमारी पाई जाती है और दूसरा सेहतमंद है, तो उसको छूने के ज़रिए ये फैल सकती है। वो आगे जाकर भी हम डिस्कस करेंगे कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसके ज़रिए एक डिजीज़ एनिमल, एक बीमार एनिमल से एक सेहतमंद जानवर के अंदर ये फैलती है। नेक्स्ट हम बात करें 90% तक शरह मवाद जो हैं वो इसी वजह से ही होती हैं। नेक्स्ट उसके बाद हम बात करें अगर किसी कह लें कि जानवर है जो कि सेहतमंद है, उससे बीमारी अगर दूसरे में चली जाती है तो कौन कौन से साइन एंड सिम्टम नज़र आते हैं। तो पहले नंबर पे क्या होगा, उसको स्नीजिंग कहते हैं कि उसको छींकें आना शुरू हो जाएंगी। दूसरे नंबर पे आएगा उसको खांसी आना शुरू हो जाएगी, और जो खांसी होगी उसके अंदर म्यूकस भी शामिल होगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें फीसिस के ज़रिए भी ये एक जानवर से दूसरे जानवर में ट्रांसफ़र हो सकती है। उसके बाद अगर जो डॉग बीमार है वो अगर वॉमिटिंग करेगा, उल्टी करेगा, और सेहतमंद डॉग से उसका कोई ना कोई कांटेक्ट हो जाए, ठीक है, वो उसको ज़ुबान लगा ले या मुंह लगा ले, तो वो जरासीम उस वॉमिटिंग, उस उल्टी के अंदर पाए जाएंगे, और उसके ज़रिए वो सेहतमंद जो डॉग्स है, सेहतमंद जो कुत्ता है, उसके अंदर भी अंदर ट्रांसफ़र हो सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें यूटेंसिल्स एंड वाटर, यानी कि अगर एक बीमार जानवर, एक बीमार डॉग जहाँ पानी पिएगा, जिस बर्तन में खाएगा, तो ज़ाहिर बात है उस बर्तन के अंदर, उस पानी के अंदर जरासीम शामिल हो जाएंगे। अब अगर एक सेहतमंद डॉग उसी बर्तन में या उसी पानी में मुंह मारेगा तो उसको ये बीमारी लग सकती है। तो ये कह लें कि ज़राए थे जिनके ज़रिए बीमारी एक बीमार जानवर से दूसरे सेहतमंद जानवर के अंदर ट्रांसफ़र हो सकती है। अब अगर किसी जानवर के अंदर बीमारी हो जाती है ये कैनाइन डिस्टेंपर, तो उस डॉग्स के अंदर क्या क्या अलामात नज़र आएंगी। सबसे पहले आते हैं कि ये दो तरह के अलामात ज़ाहिर करवाएगा। पहले नंबर पे आती है रेस्पिरेटरी साइंस कह सकते हैं। दूसरे नंबर पे हम कह सकते हैं कि इंटेस्टाइनल, यानी कि जो हमारी कह लें या जानवर की कह लें जो आंत होती है उसके अंदर भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगी। और अगर ये प्रॉब्लम आंत के अंदर हो जाती है तो उसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉब्लम होगी वो उसके ब्रेन के अंदर होगी, उसके दिमाग के अंदर होगी। अब हम एक एक करके डिस्कस करते हैं कि जब सांस लेने में प्रॉब्लम होती है तो तब कौन कौन सी अलामात ज़ाहिर होती हैं। पहले नंबर पे क्या आएगी, जिसको ये सांस की बीमारी होना शुरू हो जाएगी उसमें कफिंग आएगी, उस डॉग को, उस कुत्ते को क्या होगी, खांसी आना शुरू हो जाएगी। दूसरे नंबर पे उसको मैंने पहले बता दिया, छींकें आना शुरू हो जाएंगी। तीसरे नंबर पे बहुत ही ज़्यादा थका थका सा महसूस करेगा, वो सही तरीके से चल फिर नहीं पाएगा, वो सही तरीके से जिस तरह नॉर्मल डॉग्स दौड़ते हैं वैसा दौड़ नहीं पाएगा, वो सुस्त होकर एक जगह पर बैठ जाएगा, उससे खड़ा नहीं हुआ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें उसमें नमूनिया होने के चांस भी काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं कि उसमें नमूनिया के साइन एंड सिम्टम आना शुरू हो जाएं। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो उसकी जो सांस लेने की रफ्तार है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब ये अलामात हैं जो कि एक डॉग के अंदर नज़र आते हैं जब उसको कैनाइन डिस्टेंपर हो चुका होता है, और ये रेस्पिरेटरी कह लें कि साइन हैं जिसके अंदर सांस वाले सिस्टम के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम
आना शुरू हो जाती है। अब अगर नेक्स्ट हम बात करें तो जो नेक्स्ट फेज़ है उसको हम कहते हैं इंटेस्टाइनल फेज़, यानी कि अंतड़ियों के अंदर अगर प्रॉब्लम हो जाए, अंतड़ियों के अंदर भी वायरस की रसाई हो जाए तो फिर क्या होगा। उस वक्त क्या होगा, उस जानवर को क्या हो जाएगी, डायरिया लग जाएगा, पेचस लगना शुरू हो जाएंगे। जब पेचस लगे उसकी बॉडी से बहुत ज़्यादा मकदार में पानी खारिज होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करें, उल्टियाँ भी करेगा वो, उसकी बहुत ज़्यादा मकदार में उल्टियाँ भी आएंगी और उल्टियों की वजह से भी उसकी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा वीकनेस हो जाएगी, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होना शुरू हो जाएगा। उसको भूख लगना बिल्कुल बंद हो जाएगी, उसको भूख नहीं लगे वो खाना पीना छोड़ देगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें कि उसके जो पाँव हैं, जो पाँव की तलियां आप कह लें, जो नीचे वाले पाँव का हिस्सा होता है वो काफ़ी हद तक हार्ड हो जाएगा। नॉर्मल डॉग के अंदर वो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, इतना ज़्यादा हार्ड नहीं होता है। लेकिन अगर हम बात करें किसी डॉग्स की जिसके अंदर कैनाइन डिस्टेंपर हो चुकी है तो उसके जो नीचे वाले पाँव हैं नीचे से क्या हो जाने शुरू कर देंगे, सख्त होना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें स्किन के ऊपर, जो उसकी जिल्द होगी उसके ऊपर छोटे छोटे से ज़ख़म बनना शुरू हो जाएंगे, जो कि इतनी जल्दी हम कह लें कि ज़ख़म भरेंगे नहीं, वो काफ़ी हद तक काफ़ी देर तक चलते रहेंगे जब तक मुकम्मल डॉग सेहतमंद नहीं हो जाता। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें, अगर इसमें नर्वस साइन आ जाए, मतलब ये बीमारी अगर सही काफ़ी देर तक लाइलाज रहे, उसका इलाज ना किया जाए तो उसके बाद क्या हो सकता है, डॉग का जो ब्रेन है, जो दिमाग है, उस पर असर होना शुरू हो जाता है। और ये लास्ट स्टेज होती है जब उसके दिमाग पर असर होना शुरू हो जाता है। जो जब दिमाग पर असर होता है फिर कौन कौन सी अलामत नज़र आती हैं। पहले नंबर पे आता है तो उसके मुंह से बहुत ज़्यादा मकदार में सलाइवा निकलेगा, बहुत ज़्यादा मकदार में थूक कह लें, बहुत ज़्यादा मकदार में पानी निकलना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें एटैक्सिया कहते हैं, वो सही तरीके से चल फिर नहीं पाएगा, वो लड़खड़ा के चलेगा, उसकी कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगी, वो सही तरीके से ना बैठ पाएगा, ना खड़ा हो पाएगा, ना चल पाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें च्युइंगम फिट्स से मुराद ये है कि उसका माउथ बार बार इस तरीके से वो ऐसे हिलाता रहेगा जैसे ऐसा लगता है कि जैसे वो चिंगम खा रहा है। और ऐसे करने के साथ साथ उसके मुंह से बहुत ज़्यादा मकदार में क्या खारिज होगा, बहुत ज़्यादा मकदार में पानी खारिज होगा, बहुत ज़्यादा मकदार में थूक खारिज होना शुरू हो जाएगा। और ये बहुत ही एक पैथोगनोमोनिक साइन है किसके लिए, कैनाइन डिस्टेंपर के लिए। उसके बाद हम बात करते हैं तो आई मूवमेंट्स, वो आइज़ को इस तरीके से मूव करना शुरू कर देगा, उसकी आइज़ एक जगह फोकस नहीं होंगी, वो बार बार इसको मूव करता रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें मस्कल ट्विच, यानी कि उसके जो मसल हैं वो अकड़ जाएंगे, वो सही तरीके से हम कह लेंगे रिलैक्स नहीं हो पाएंगे, वो सही तरीके से इनको मूव नहीं कर पाएगा, एक जगह अकड़ जाएंगे इस तरीके से, तो उसको हम कहते हैं मसल ट्विच। नेक्स्ट हम बात करें हेड शेकिंग, वो अपना जो सर है इस तरीके से हिलाता रहेगा, वो बहुत ज़्यादा सर हिलाएगा। उसके अलावा मुंह से पानी निकलेगा, झाग निकलेगी और मुंह को इस तरीके से हम कह लें जबड़ों को इस तरीके से हिलाता रहेगा जैसे कि वो चिंगम खा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो उसका जो टेम्परेचर अगर हम चेक करें थर्मामीटर के ज़रिए तो 103 से 107 फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर माना जाता है। उसके बाद हम बात करें ड्यू टू कह लें कि डायरिया की वजह से, वॉमिटिंग की वजह से, उल्टियों की वजह से, पेचेस की वजह से उसके अंदर बहुत ज़्यादा मकदार में पानी की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। अब ये थे कुछ साइन एंड सिम्टम जो कि हमें बताते हैं कि फ़लाँ डॉग के अंदर कैनाइन डिस्टेंपर हो चुका है। ज़ाहिरी बात है अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें डायग्नोज करना पड़ेगा। बाज़ दफ़ा हम सिर्फ़ और सिर्फ साइन एंड सिम्टम की बेस पे, अलामात की बेस पे तशख़ीस नहीं कर सकते कि फ़लाँ डॉग को, फ़लाँ जानवर को ये बीमारी है। तो हमें कोई ना कोई ऐसे लैब टेस्ट कह लें या कोई ना कोई ऐसे तशख़ीस करने वाले टेस्ट करने पड़ते हैं जिसके ज़रिए हमें कन्फर्म हो जाता है कि इस जानवर को कौन सी बीमारी है। पहले नंबर में हम क्या करेंगे, जो डॉग फार्मर या कोई भी पेट जो रखता है वो एक डॉक्टर के पास लेके आएगा तो उसकी हिस्ट्री पूछेगा, इसको क्या हुआ था, खाना पीना छोड़ा है कि नहीं छोड़ा, कब छोड़ा है, उल्टियाँ करता है कि नहीं करता है, डिहाइड्रेशन तो नहीं होगी है। इस तरीके से वो सारे साइन एंड सिम्टम के बारे में पूछेगा, यानी कि उसकी हिस्ट्री के बारे में पूछेगा। दूसरे नंबर पर क्या होगा, दूसरे नंबर पर हम क्या कर सकते हैं, क्लिनिकल साइंस हैं, हम देख सकते हैं कि इसको कौन कौन सी बीमारी है, या अगर हमें सारे साइन एंड सिम्टम जो मैंने आपको बताए हैं ये इसमें नज़र आएंगे तो हम कह सकते हैं कि इसको कैनाइन डिस्टेंपर हो चुकी है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे, हम इसको वैसे डायग्नोज करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि इसके अंदर जितने भी अलामात हैं वो रेबीज़
यानी कि जो बावला कुत्ता कह लें, जो मैड डॉग्स होता है, उसके अंदर जो अलामात पाई जाती है दोनों एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें कोई ना कोई ब्लड टेस्ट करना पड़ता है। जब हम ब्लड टेस्ट करेंगे तो उसके अंदर पैरामिक्सो वायरस जो है वो हमें पता चल जाएगा, तो हम ये कन्फर्म बता सकते हैं कि इसको कैनाइन डिस्टेंपर है, इसको रेबीज़ बावलापन नहीं है, मैड डॉग डिजीज़ इसको नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं तो ज़ाहिरी बात है अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। तो इस बीमारी का जो ट्रीटमेंट है ये एज के लिहाज से और इसके अलावा वेट के लिहाज से, टेम्परेचर के लिहाज से, मतलब हर हिस्ट्री हम अच्छी तरीके से जानते हैं तो हम इसका इलाज कर सकते हैं। तो पहले नंबर पे हम इसमें क्या लगाएंगे, हम एंटीबायोटिक्स लगाएंगे, क्योंकि नॉर्मल तौर पे एक वायरल डिजीज़ के लिए हम वैक्सीन ही इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर हम इसका इलाज की तरफ आएँ तो हम इसको सिर्फ और सिर्फ सपोर्टिव थेरापी या साइन एंड सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट कर सकते हैं। साइन एंड सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट से मुराद ये है कि हम सिर्फ अलामात की बेस पे उसमें कह लें कि इलाज कर सकते हैं, मेडिसिन उसको लगा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम उसमें ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक जिसमें टेट्रासाइक्लिन आती है या अमोक्सिसिलिन आती है वो उसमें हम लगा सकते हैं, सिर्फ इस वजह से कि उसको सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो जाए, उसका इम्यूनिटी सिस्टम लूज़ ना हो जाए, ताकि वो मज़ीद डॉग बीमार ना हो जाए। तो उसके लिए हम क्या लगाते हैं, एंटीबायोटिक्स लगाते हैं, जिसमें टेट्रासाइक्लिन है, अमोक्सिसिलिन और यहाँ और बहुत ज़्यादा मकदार में ब्रॉड स्पेक्ट्रम कह लें कि एंटीबायोटिक पाई जाती हैं, वो इस्तेमाल हम कर सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, विटामिन देंगे, एमिवाई कॉम देंगे, इंट्रावीनस फ्लूइड थेरेपी करेंगे जिसमें न्यूरोबायन हो सकता है, वो भी हम दे सकते हैं। इसके अलावा हम उसको क्या सकते हैं, न्यूरोबायन के अलावा मसल के लिए इंजेक्शन मेथिकोबाल भी उसके मसल के अंदर लगा सकते हैं। अब ये जो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये उसके लिए सपोर्टिव थेरेपी है, उसके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाएगी, इसके अलावा उसको ताकतवर बनाने में हेल्प करेगी, जिसकी वजह से आस्ता आस्ता वो ठीक होना, रिकवर होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो उसके अलावा उसकी आइज़ में से पानी निकलना स्टार्ट हो जाता है इस बीमारी के अंदर, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसकी आइज़ को बोरिक एसिड से वाश करेंगे, क्योंकि बोरिक एसिड जो क्या होता है, एंटीसेप्टिक होता है, ये भी आइज़ के अंदर जितने भी जरासीम वगैरह पाए जाएंगे उसको क्या कर देगा, ख़त्म कर देगा। नेक्स्ट अब हमने इसका ट्रीटमेंट पढ़ लिया है, तो ज़ाहिरी बात है ये एक वायरल डिजीज़ है, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, प्रिवेंटिव मेजर यानी कि रोकथाम करना चाहिए, क्योंकि आपको मैंने पहले भी बता चुका हूँ कि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर, यानी कि जो हम कह सकते इलाज, एहतियात कह लें कि हमें एहतियात करनी चाहिए, इलाज नहीं करवाना चाहिए, तो हम कह सकते हैं कि एहतियात इलाज से बेहतर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो पपी होगा यानी कि जो छोटा डॉग्स होगा उसको 6 वीक पर, ठीक है, 6 वीक पे हमें क्या करवानी चाहिए, इस बीमारी के ख़िलाफ़ वैक्सीन करवा देनी चाहिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर उसके बाद एवरी 16 वीक मतलब हर 16 हफ्ते के बाद उसको हम फिर दोबारा एक नया डोज लगवाएंगे इस वैक्सीन का। नेक्स्ट हम बात करें, अगर उसकी मदर जो थी वो पहले से वैक्सीनेटेड थी और जितने भी वो पपी को डिलीवर करेगी, जितने बच्चों को जन्म देगी, उसके अंदर इस तरह की बीमारी होने के चांस नहीं हो सकते, क्योंकि जो वैक्सीन उसकी मदर को लगी थी उसके ज़रिए उस मेडिसिन के असर जो है उन पपीज़ के अंदर उसके बच्चों में भी आएगा, तो उनके बच्चों का ये बीमारी होने के चांस नहीं होंगे। और जो लास्ट पे ये है कि हमें क्या करना चाहिए, जिस जगह पे वो डॉग बीमार डॉग रहा था उस एरिया को हमें मुकम्मल तौर पे जरासीम से पाक कर लेना चाहिए। तो ये आज की जो बीमारी थी जिसका नाम था कैनाइन डिस्टेंपर, जिसके बारे में हमने बड़े अच्छे तरीके से डिस्कस किया है, और उम्मीद करता हूँ कि आपको इस सारी बीमारी की जो है मुकम्मल तौर पे समझ आ चुकी होगी, इसके ट्रीटमेंट के बारे में समझ आ चुकी होगी। अगर किसी भी किस्म की अगर आपको कोई कमी नज़र आती है या आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आई है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं कि फ़लाँ चीज़ की समझ नहीं आई है। तो तब तक के लिए इजाज़त दें, और इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में डॉग्स के बारे में हम किसी न किसी बीमारी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसलिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।